नमस्ते दोस्तों। कभी न कभी आपने भी ज़िंदगी में ये तो कहावत ज़रूर सुनी होगी, इट नेवर रेन्स बट इट पोर्स। इसका कभी मीनिंग जानने की कोशिश की है क्या, या कभी आपको इसका मीनिंग पता चला है? फिक्र नॉट, मैं आपको इसका मीनिंग आज बताने वाला हूँ। इसका मीनिंग ये है कि जब भी हमारे जीवन में मुसीबतें आती है, वो धीमे धीमे नहीं आती, एकदम एक साथ प्रहार करती है। दोस्तों, यही था मीनिंग इस प्रोवर्ब का, इट नेवर रेन्स बट इट पोर्स। थैंक यू।